Pues ya hace mucho. Y Jetta sabe a bueno que pasa. Más bien. Mi life. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك وأورثناها بني إسرائيل صدق الله العظيم. یہ سورة الشعراء کی آیت نمبر 52 سے آیت نمبر 59 تک آٹھ آیتیں آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی گئی ہے. پچھلی آیات میں یہ بات آپ حضرات کے سامنے گزری کہ اللہ پاک کے حکم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام فرعون کے پاس گئے تھے اور ان کے سامنے دو باتیں رکھی. ایک تو اس کو دعوت دی توحید کی کہ اس نے خود رب ہونے کا دعویٰ کیا تھا تو توحید کی طرف اس کو بلایا تم نہیں ہو بلکہ اس کائنات کا حقیقی رب اور معبود برحق کوئی اور ہے. اور دوسرا اس سے یہ کہا تھا کہ تم نے بنی اسرائیل کو زبردستی اپنا غلام بنا کے رکھا ہوا ہے تو لہٰذا جب وہ آزاد پیدا ہوئے ہیں تو تمہیں کیا حق ہے کہ تم ان کو غلام بناؤ, لہٰذا ان کو آزاد کر کے میرے ساتھ بھیج دو. اتنا بڑا دعویٰ کیا میرے سامنے اپنی شان کے خلاف سمجھا تو اس نے ایک مقابلہ کروایا. ساری تفصیل آپ کے سامنے آئی کہ اپنے پورے مصر سے جادوگر جمع ہوئے اور کہا کہ میرے جادوگروں سے مقابلہ کر لو. جادوگروں نے اپنا جادو پیش کیا, موسیٰ علیہ السلام نے معجزہ پیش کیا اور ظاہر سی بات ہے کہ معجزہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, وہ غالب آتا ہے. وہ غالب آیا اور فرعون کے جادوگر اور ان کا جادو ناکام ہو گیا. لیکن ان جادوگروں کی قسمت میں اللہ پاک نے ہدایت لکھی تھی, ہدایت تھی, لہذا وہ محروم نہیں گئے, وہ محروم نہیں ہوئے. اور وہ سب کے سب جادوگر اس اتنے بڑے معجزے کو دیکھ کر سجدے میں گر گئے اور اسی وقت اللہ پاک پر ایمان لے آئے. کہ ہم ایمان لائے موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کے رب پہ. فرعون نے کہا میں تمہارے ہاتھ پیر کاٹ دوں گا, تمہیں سولی پر لٹکا دوں گا. انہوں نے کہا جو چاہنا ہے کر لو, ہمیں ویسے ہی اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے, یہ زندگی ہمیشہ کی تو ہے نہیں, جب وہیں جانا ہے تو تمہارے ہاتھ سے شہید ہو کر چلے جائیں گے, لیکن اب اللہ پر لائے ہوئے ایمان کو کبھی نہیں چھوڑیں گے. اتنا راسخ ایمان تھا ان کا. یہ بات ہو گئی. اب جو آج کی آیات ہے اس میں اللہ پاک نے ان حضرات کے آنے کا جو دوسرا مقصد تھا, ان دو پیغمبروں کے آنے کا, وہ تھا بنی اسرائیل کو آزاد کروانا, اس کی طرف اشارہ فرمایا ہے. ان آیات کا ترجمہ ہے وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى, اور ہم نے وحی بھیجی موسیٰ علیہ السلام کی طرف, اَنِ اسْرِ بِعِبَادِي, کہ آپ راتوں رات میرے بندوں کو لے کر نکل جائیں, راتوں رات, رات کے اندھیرے میں میرے بندوں کو, مراد اس سے کون ہے, بنی اسرائیل جن کو غلام بنایا تھا, پر میں یہ تو چھوڑ نہیں رہا, لہذا رات کے اندھیرے میں ان کو لے کر نکل جائیں. اور یہ بھی فرمایا انکم متبعون, بے شک تمہارا پیچھا کیا جائے گا. یہ بھی وحی میں بتایا گیا کہ اتنی آسانی سے نہیں جا سکتے ہو, وہ پیچھے آئے گا. فارسل فرعون فی المدائن حاشرین, جب وہ رات کو نکل گئے, بعد میں ان کو پتہ چلا کہ لوگ تو ہاتھ سے گئے, تو فرعون نے تمام شہروں میں, علاقوں میں حاشرین کو, اعلان کرنے والوں کو بھیج دیا کہ جا کے اعلان کرو کہ ایسے کچھ بنی اسرائیل لوگ ہیں جو ہمارے ملک سے بھاگ گئے ہیں, ان کو پکڑنا ہے.
और कहा यह ऐलान कर दो कि इन्नहा उलाए लशिर ज़िमतुन क़लीलून, छोटी सी एक जमात है, कुछ ज़्यादा लोग भी नहीं हैं, छोटा सा तबका है, और वो निकल कर भागा है। व इन्नहुम लना लगाइज़ून, और उन्होंने हमें गुस्सा दिला दिया है। ये फिरौन का ऐलान हो रहा है कि छोटी सी जमात निकली है और हमें गुस्सा दिला दिया है। व इन्ना लजमीउन हाज़िरून, अब इसके दो तर्जुमे हैं दोस्तों। एक तर्जुमा तो ये है कि ऐलान करने वालों से ये ऐलान भी करवाया कि जाके कह दो कि इन भागने वालों से हम सबको ख़तरा है, समझ गए, ये भी एक तरीक़ाकार होता, इन भागने वालों से हम सबको ख़तरा है, एहतियात करो। दूसरा मतलब इसका मुतरजमीन ने ये किया कि हम सब के सब मुसल्लह है, टेंशन नहीं ले कोई भी, ये भागने वाले कुछ नहीं कर सकते, हमारे पास खूब हथियार मौजूद हैं। फ़अखरजनाहुम मिन जन्नातिन व उयून, अब अल्लाह पाक फरमाते हैं हमने फिरौन और फिरौन के मानने वालों को निकाल दिया उन बागात से, उन चश्मों से, उन ख़जानों से, व मकामिन करीम, और उन इज़्ज़त वाली जगहों से, रिहाइशों से सबसे महरूम कर दिया। गज़ाले का मामला इसी तरह हुआ। व औरसनाहा बनी इसराइल, और हमने इन सारी नेमतों का वारिस बनी इसराइल को बना दिया। तो चूँकि क़ुरान करीम में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जो वाक़िया है ये सबसे ज़्यादा बयान हुआ है, अगर आप कभी क़ुरान करीम पर गौर करें ना तिलावत करते हुए, तो आपको ये अजीब बात महसूस होगी कि मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन का जो वाक़िया है बनी इसराइल का, ये मुतअद्दद जगहों पे मुख्तलिफ अंदाज से अल्लाह ने बार बार दोहराया है, बार बार बयान किया है। और उसकी इल्लत भी मुफस्सिरीन ने लिखी है कि उसकी वजह यह है कि चूँकि ये क़ुरान उतरा तो आखिरी पैगंबर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर है, और ये वाक़या बार बार अल्लाह पाक इसलिए सुना रहे हैं मुख्तलिफ अंदाज से कि आप अलैहिस्सलाम को ये वजाहत की गई कि इसी से मिलते जुलते हालात आप पर भी आएंगे, ऐसे ही दुश्मन होंगे, ऐसे ही लोग होंगे, इस तरह के हालात बनेंगे। तो इंसान के सामने जब एक पसे मंज़र होता है ना दोस्तों, किसी और की मिसाल होती है, तो इसके लिए हालात को काबू करना आसान हो जाता है, अपने आप को संभालना भी आसान होता है। तो बार बार ये वाक़या आया है और इसकी तफसीलात मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ अंदाज से आई है। अब देखें, मैं बिल्कुल खुलासतन अर्ज़ करता हूँ, आप हजरात के सामने बात आई कि मैदान में पहले जादूगरों ने अपनी रस्सियाँ और छड़ियाँ फेंकी, वो छोटे छोटे सांपों की शक्ल इख्तियार कर गए, लोग हैरान हो गए। फिर मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ आप अपनी लाठी डाल दें, जब उन्होंने लाठी डाली तो वो एक बहुत बड़ा अजदहा बन गई, उसने सांस खींचा, सारी चीज़ें उसके मुँह के अंदर ख़त्म, जादू फेल हो गया, मौजज़ा गालिब हो गया। तो जादूगर फौरन सजदे में गिरकर ईमान ले आए, फिरौन ने कत्ल की धमकी दी, अब उस पर अमल किया नहीं किया इस बारे में कोई सरीह रिवायत नहीं है कि इसने आया वाकई सबको मार डाला, कत्ल किया या नहीं किया, क्या हुआ, ऐसी कोई रिवायत वाज़ह तौर पे मुफस्सिरीन ने नकल नहीं फरमाई। लेकिन इतना ज़रूर हुआ कि जो माहौल 100% फिरौन ने मिस्र में बनाया हुआ था अपने लिए, उस पर असर ज़रूर पड़ा। इंसान है ना, ज़ाहिरी तौर पे बाज़ दफ़ा किसी की सख्ती की वजह से हाँ हाँ कर रहा होता है कि हाँ हाँ ऐसा ही है, लेकिन अंदर से उसका दिल तस्लीम नहीं करता, इसलिए कि हकीकत देख चुका होता है। अब बहुत सारे लोगों ने जब ये किस्सा और ये मुकाबला अपनी आँखों से देखा तो फिरौन का तो चूंकि डंडा था सर पे, तो ज़ाहिरन तो कुछ नहीं कह सके, लेकिन इतना ज़रूर हुआ कि अंदर दिल पर एक चोट लगी सबको, अभी कुछ तो है कि फिरौन कुछ गड़बड़ कर रहा है हमारे साथ, ये चीज़ फिरौन ने भी महसूस की। और जब महसूस की तो फिर ऐसी सूरत में जालिम मजीद जुल्म पे आ जाता है, जब उसने सख्तियाँ, परेशानियाँ, मुश्किलात, कत्ल व क़िताल और ज़्यादा कर दिया। और कितना अरसा गुजरा है, अब देखें यहाँ कोई तस्किरा नहीं,
लेकिन मुफस्सिरीन ने रिवायात नकल की है कि इस वाक़े के बाद मज़ीद 40 साल गुजरे हैं आगे, 40 साल गुजरे हैं, एक रिवायत यह नकल है, बाद में 10 साल भी आता। इतना अरसा बीच में मज़ीद आया है और मूसा अलैहिस्सलाम ने खूब ज़ोर लगाया है, मेहनत की है कि फ़िरौन के समझ में बात आ जाए, ये हिदायत को कबूल कर ले, लेकिन उस पर दरवाज़े बंद हो चुके थे। अब दूसरा पहलू था कि भई ये तो नहीं मान रहा, इसका जुल्म ख़त्म नहीं हो रहा, क्या करें। तो अल्लाह की तरफ से इजाज़त आई, हुक्म आया कि आप रातों रात अंधेरे में बनी इसराइल को लेकर के मिस्र से निकल जाएं, शाम चले जाएं। चलें कम से कम ये काम तो हो जाए ना, एक कौम जो ग़ुलामी की ज़िंदगी गुजार रही है वो तो आज़ाद हो जाए, आप लोग चले जाएं। लेकिन जाहिर सी बात है कि निकलना इतना आसान तो नहीं था। एक आदमी जब पहले से नज़र में होता है, सर्चिंग में होता है, ये इतनी आसानी से मूवमेंट तो नहीं कर सकता। तो ये अंदाज़ा उनको भी था कि कैसे निकलें। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, देखें साल के दो दिन पहले से तय थे, मुकर्रर थे, बनी इसराइल को इजाज़त थी फिरौन की तरफ से कि भई ये दो दिन है, इसमें तुम मिस्र की आबादी से बाहर जाके, खुला मैदान था, इसमें जाके अपने दो दिन खेल तमाशा जो करना है अपने लिए खुशियां मनाओ, दो दिन बाद फिर वापस आकर मिस्र में दाखिल हो जाया करो। ये एक सालाना तरतीब बनी इसराइल की चलती थी, कितने दिनों की, दो दिनों की। आप समझ रहे हैं बात को। पैगंबर के पास चूंकि सबसे ज्यादा फहम और इस्तेदाद होती है, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, देखें उन दो दिनों का इंतज़ार करते हैं, वो दो दिन जब करीब आएंगे तो आप लोगों ने तो तरतीब पर बाहर जाना है, शहर से निकलना है ना बाहर। इस दफ़ा ऐसा करें कि जो फिरौन के कौम की जो औरतें हैं, किप्ती थे, किप्ती कहलाते थे, तुम्हारी कुछ औरतें जाकर उनसे जेवरात का मुतालबा भी कर ले कि भाई हम जा रहे हैं और हम चाहते हैं भाई कुछ ज़रा खूबसूरत कपड़े पहन लें, जेवरात पहन लें, तो हमें आरियतन इस्तेमाल के लिए अपने जेवरात भी दे दें। इससे क्या होगा कि उनका जहन इस तरफ आएगा ही नहीं कि ये कोई मंसूबा बना रहे हैं, कोई प्लानिंग कर रहे हैं, और जब जेवरात आएंगे तो उनके जहन में होगा कि भाई लाजिमन वापस भी कर लें। ये और एक एतमाद दिलाने वाली बात थी। ठीक है, वक्त तय हो गया, तरतीब तय हो गई कि भाई जेवरात ले लिए, वो दो दिन जब आए तो बनी इसराइल सब के सब निकल गए और उस खुले मैदान में चले गए। दो दिन का वक्फा था। इस बीच मूसा अलैहिस्सलाम भी गए और उनसे मुलाकात की, बनी इसराइलियों से, वो सब वहाँ पर जमा थे, लेकिन अल्लाह का हुक्म ये था कि निकलना रात के वक्त में। आप समझ रहे हैं बात को दोस्तों, रात के वक्त में। इसको तदबीर कहते हैं, हिकमत कहते हैं, असबाब को इस्तेमाल करना कहते हैं दोस्तों। यहाँ से ये जहन साफ हो जाना चाहिए कि जाहिर सी बात है कि मूसा अलैहिस्सलाम आम बंदे तो नहीं है, अल्लाह के पैगंबर हैं जिनके पास वही की ताकत है, और अगर अल्लाह हुक्म दे तो दिन की रोशनी में फिरौन के होते हुए मूसा अलैहिस्सलाम पूरी बनी इसराइल की जमात को लेकर निकल जाए तो फिरौन दुम भी नहीं हिला सकता। ऐसा हो सकता है या नहीं हो सकता? हो सकता है ना। अल्लाह तो चाहे तो कोई भी कुछ नहीं कर सकता, एक फरिश्ता आए पर मारे और सब कुछ ख़त्म। लेकिन आप कुरान का मिजाज समझेंगे ना तो आपको नज़र आएगा कि जितने पैगंबर दुनिया में आए हैं ये दायरे बशरियत में आए हैं, और जब कितना ही बड़ा इंसान वो बशरियत के दायरे में आ जाए, असबाब की दुनिया में वो असबाब को ज़रूर इस्तेमाल करता है, और इन असबाब का इस्तेमाल करना उसके मकाम, उसके मर्तबे के कतअन मुनाफी नहीं। कि ये कहा जाए कि भाई ये क्या है। अब जैसे अगर कोई शख्स आज एहतियात करता है तो अगर कोई कहे कि भाई ये तो बिल्कुल इसको अल्लाह पर यकीन नहीं है, देखो कितना अजीब आदमी है, अल्लाह के होते हुए भी जो है ना ये कर रहा है। आप में से कितने साथी अभी आए हैं अपने दुकान को ताला लगा के आए, है ना। हम सब ने अपने जूते रखे हुए अपनी अपनी सोच के एतबार से महफूज करके, नए जूते
पुरानों की तो खैर है। ये हमने क्या किया हुआ है? क्या हमें कोई कह सकता है कि भाई आप लोग जूते कोई वहाँ छुपा रहे वहाँ छुपा रहे? अल्लाह पर भरोसा नहीं है? गाड़ियों को क्यों लॉक लगाए हुए? अल्लाह पे भरोसा नहीं है? दुकान को क्यों ताले लगा के आए हो? अल्लाह पे भरोसा नहीं है? जिस दरोज में पैसे रखते हो उसको क्यों चाबी से बंद करते हो? अल्लाह पे भरोसा नहीं है? क्या ख्याल है दोस्तों, ये एतराज सही है या गलत है? गलत है। असबाब की दुनिया में असबाब को इस्तेमाल करना ये शरीयत का तकाजा है दोस्तों, ये तवक्कुल के मुनाफी नहीं है, ये तवक्कुल के मुनाफी नहीं है, या अल्लाह पर एतमाद और यकीन के मुनाफी नहीं है दोस्तों। इसलिए इन बातों में एहतियात करनी चाहिए। बाज़ दफ़ा हमें दुनिया में कोई नज़र आता है वो अपनी एक तरतीब में चल रहा है, या उसके साथ कोई हिफाजत वाला है या कोई असबाब है, तो हम तो चूँकि जाहिर सी बात है कि ऐसे लल्लू पंजू से लोग हैं, जब किसी को देखेंगे तो कहेंगे कि ये क्या इन्होंने एक तमाशा बनाया हुआ है यार, ये तो अल्लाह पर यकीन नहीं है इनको, हिफाजत करने वाली ज़ात तो अल्लाह पाक की है और इन्होंने ये असबाब इख्तियार किए हुए हैं। ऐसा नहीं कहना चाहिए दोस्तों। मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के पैगंबर हैं, उनको अल्लाह एहतियात की तरगीब दे रहे हैं कि दिन में मत निकलें रात में निकलें। एहतियात करना असबाब के दर्जे में, यकीन तो अल्लाह पर होगा लेकिन इंसान असबाब इख्तियार करेगा एहतियात के दर्जे में, ये ऐन शरीयत है, ऐन सुन्नत है। हदीस पाक में तमाम सही रिवायात में ये रिवायत मौजूद है। आप अलैहिस्सलाम मदीना मुनव्वरा हिजरत फरमा के आए, एक रात बड़ी खौफ वाली थी, सहाबा फरमाते हैं खतरा था कि मदीना पर एक कबीला था हमला कर देगा। आप अलैहिस्सलाम अपने हुजरे मुबारक में थे और आपने फरमाया उम्मुल मोमिनीन से कि काश कोई साथी इस रात होता जो आके मेरे दरवाजे पे खड़ा हो जाता, इन्हें पहरा देता। ये ख्वाहिश जाहिर की और बाहर कहते हैं आवाज़ आई जैसे किसी ने तलवार हिलाई, तो आप खुश हो गए। आपने फरमाया कौन है? फरमाया या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं साद हूँ और आपकी हिफाजत के लिए आया हूँ। आपने अंदर से उनको दुआ दी और फरमाया साद आ गए, अब हम तसल्ली से सो जाएंगे। ये अव्वलीन और आखिरीन के सरदार हैं दोस्तों, महबूब कायनात हैं। दीन को समझना चाहिए दोस्तों। बाज़ बातें हम नाआकिबत अंदेशी में दादादी में कर जाते हैं। यकीन तो सिर्फ किस ज़ात पर है? अल्लाह पर है। होना वही है जो अल्लाह चाहेंगे। सारी दुनिया एक तरफ हो जाए लेकिन अल्लाह का हुक्म ना हो, कुछ भी नहीं हो सकता। लेकिन असबाब की दुनिया में असबाब को इख्तियार करना न ये मकाम नबूवत के मुनाफी है, न शरीयत के मिजाज के मुनाफी है, न सुन्नत के मुनाफी है। तरतीब में इंसान रहते हुए चल सकता है, एक बात। दूसरी बात जो आज की आयत में समझने की है कि फिरौन ने जब महसूस किया तीन दिन हो गए और बनी इसराइल का अता पता नहीं लगा, अब उसके कान खड़े हो गए। उसने कहा भाई चलो पीछा करो, अब मालूम करो कि लोग कहाँ गए। जब उस मैदान में गए तो देखा कि कोई भी नहीं है, सब के सब चले गए। ओ ये तो हाथ से निकल गए, अब क्या करें? तो फौरन क्या किया, पूरे मिस्र में अपने कारिंदे फैला दिए, कहा जाके ऐलान करो कि ऐसे लोग भाग गए हैं और परेशानी की बात नहीं है, छोटे से लोग हैं, कम शिरज़िमतुन क़लीलून। फरमाया दोस्तों शिरज़िमतुन क़लीलून का एक छोटी सी जमात है जो भाग गई है। यहाँ से उलमा ने एक नुक्ता निकाला है, वो भी अर्ज़ कर दूँ। फरमाया ये भी अल्लाह पाक का एक निज़ाम है कि कायनात में हमेशा हक के रास्ते पर चलने वाले तादाद में कम होते हैं। ये जो आज हम इन चीज़ों से मरऊब होते हैं ना, वो इतने बढ़ गए और इतना बड़ा मजमा है और ये भी हो गया और वो भी हो गया। ये कसरत जहाँ नज़र आती है ना, कसरत हो जाए, तादाद बढ़ जाए, अफराद बढ़ जाए, मजमे बढ़ जाए, अगर वो गलत रास्ते पर है तो कोई टेंशन नहीं है। इसको अल्लाह पाक ने सैलाब की झाग से तशबीह दी है कुरान करीम। फरमाए तो झाग है जो हकीकत है, वाम्मा मा यनफउन्नास फयमकुसु फिल अर्ज। फरमाए जो हकीकत होती है अल्लाह इसको ज़मीन में जमाव दे देते हैं, जमा देते हैं। हक पर चलने वाले कम होंगे, तकलीफ़ों में होंगे, इन चीज़ों से भी कभी परेशान नहीं होना चाहिए। तीसरी बात,
फरमाया फिरौन उनका पीछा करते हुए निकल आया। जब निकला आगे क्या हुआ वो तफसील जैसे आगे भी आ रही है कि बहर कुलजुम जिसमें रास्ते बने फिरौन गर्क हो गया। अब पीछे जो महल्लात थे मिस्र में, बागात थी, बड़ी नेमतें, ख़जाने, सब कुछ था, ये सब छोड़ दिए, ये आ गया। तो अल्लाह फरमा रहे हमने इन सारी चीज़ों का वारिस किसको बना दिया? बनी इसराइल को। वो लोग जो ग़ुलाम थे ना, ग़ुलाम। लेकिन उसूल ये है कि एक इंसान से जब उसका हक़ छीन लिया जाए ना, हमेशा एक बात याद रखे, इस दुनिया में जब इंसान किसी का हक़ छीन लेता है ना, ख़ुद मालिक बन गया। चीज़ मेरी नहीं थी, चीज़ इनकी थी, मैंने छीन ली और दुनिया देख रही है कि अब मेरे पास है, मैं भी खुश हो गया कि मैं मालिक बन गया। लेकिन ज़ाब्ता ये है, उलमा फरमाते कुल्लु शैइन यरजिउ इला असलिही। और यह आप तजुर्बा कर लें, अल्लाह का ज़ाब्ता ये है कि हर चीज़ एक दिन अपने असल मालिक की तरफ लौट के चली जाती। हकदार की तरफ उसका हक जाता है, जल्दी जाए, देर से जाए, इसके पास जाए, इसकी नस्लों के पास जाए, जाएगा ज़रूर। जिसने चीज़ ज़बरदस्ती गसब की है कभी उसके पास नहीं रहती है दोस्तों। फिरौन ने जो चीज़ ली थी वो गसब की थी, बनी इसराइलियों से कब्ज़ा किया था, उनकी चीज़ें दबा ली थी। बिलाखिर एक दिन आया कि वो सारा सर्कल घूम गया और फिरौन गर्क हो गया। उन सारी चीज़ें विरासत में किन को मिल गई? बनी इसराइल को। जो कल तक के ग़ुलाम थे वो मालिक बनकर मिस्र के अंदर दाखिल हो गए। बहरहाल बड़ी इबरत की आयत है। अल्लाह पाक मुझे भी आप सबको सही अमल की तौफीक नसीब फरमाएँ। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इंशाअल्लाह हस्ब तरतीब कल सुबह 11 बजे से 11:30 बजे तक बनात के मदरसे में मस्तूरात की इस्लाही मजलिस होगी और असर की नमाज के बाद इंशाअल्लाह इस्लाही बयान और ज़िक्र मुराक़बे की मजलिस मस्जिद में होगी। तमाम अहबाब अहतमाम से शिरकत फरमाएँ। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अलैह। وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين।